भाई हरामी दोस्त हरामी ही रहेंगे। अब ऐसा क्यों? यहाँ देखिए, भाई बड़े आराम से कमेंट्री कर रहा था, मगर पीछे से यूं लाफा मारा भाई की होठ फोड़ दी कमीने दोस्त ने। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर, बे साले। अब यहाँ देखिए, विदेशियों के साथ हमारे चचा खाना खाने बैठ जाते हैं, मगर इनको तो खाना खाने आता नहीं है। लेकिन हमारे चचा किसी से कम है क्या? देखिए इनके असली कारनामे। अब मिलिए इन दो मिस्त्रियों से। देखिए, पहला वाला मिस्त्री गाड़ी के पहिए को चेक कर रहा था। पहिए तो बराबर ठीक से काम कर रहे थे, मगर जो ही पहिए नचाता था खटखट की आवाज आने लगती थी। अब ऐसा क्यों आती है? वीडियो देखकर अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। अब ये मेरे भैया इस डांसर के साथ लहर लहर के नाच ही रहे थे, लेकिन ये लड़की अपना यहाँ पर कुछ टैलेंट दिखाना चाहती थी, पर यूं गिर गई। अरे भैया, इतनी पतली लड़की तुमसे समझी नहीं जा रही है। अब ये भाई साहब देखिए कैसे बाकायदे से सीटी बजा रहे थे, लेकिन भाई साहब के गले में सीटी अटक जाती है। मुझे लगता है भाई साहब अब कभी जिंदगी में दोबारा सीटी नहीं बजाएंगे। देखिए कैसे छटपटा रहे हैं। अभी भाई साहब को देखिए, कौन से कॉलेज से पढ़ाई करके आए हैं जो भाई साहब धान की खेती इंची से नाप के की जाती है। अब तुम ही समझाओ यार। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। तो जी हाँ मेरे प्यारे दर्शकों, आज की इस वीडियो में बस इतना। उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो इस वीडियो का कौन सा पार्ट अच्छा लगा है अपने राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।